हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे टीम वर्क पोएम फ्रॉम योर क्लास 5 सीबीएसई बुक यूनिट 2। लेट्स सिंग एंड डांस। इस पोएम को हमें गाना की तरह गाना है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। टीम वर्क, टीम वर्क, टुगेदर वी कैन मेक आवर ड्रीम वर्क। देन वी विल शेयर द जॉय ऑफ व्हाट वी हैव डन। टीम वर्क एवरीवन। इसमें कहा गया है कि अगर हम साथ मिलकर काम करें तो अपने सपनों का काम भी पूरा कर सकते हैं, और जो काम पूरा करके जो खुशी मिलेगा उसे हम शेयर कर सकते हैं आपस में। इट्स फन टू शूट द बास्केटबॉल थ्रू द होप, बट इफ़ नोबडी पासेस देन नोबडी शूट। इसमें क्या कहा गया है कि बास्केटबॉल खेलने में हमें बहुत मज़ा आता है, लेकिन अगर कोई बास्केटबॉल पास नहीं करेगा तो बास्केट जो बास्केट में बास्केटबॉल कौन डालेगा। तो ये भी एक टीम वर्क वाला गेम है। ठीक है, तो आगे क्या कहते हैं देखते हैं। एंड द रिले रेस जस्ट कांट गो ऑन इफ नोबडी वांट टू पास द बैटन। अब जो रिले गेम, आप रिले गेम तो खेले होंगे, इसमें क्या होता है कि 5-6 बच्चे होते हैं, और बैटन, बैटन मींस आप कोई टॉय ले सकते हैं या कुछ चीज़ ले सकते हैं। इसमें क्या करते हैं कि एक बच्चा दूसरे बच्चे को वो बैटन पास करता है, फिर दूसरा तीसरे को करता है, फिर तीसरा चौथे को करता है, और चौथा पांचवे को पास करता है, और इस तरह से रेस पूरा होता है। तो ये भी एक टीम वर्क वाला गेम है। तो ऐसा टीम वर्क वाला गेम खेल के भी बहुत अच्छा लगता है। तो वही कहा गया है इसमें कि अगर कोई बैटन पास नहीं करेगा तो रिले रेस जीतेगा कैसे कोई। वी आर द पार्ट दैट मेक अप द होल एंड वी हैव गॉट आवर आइज ऑन ए कॉमन गोल। समटाइम्स इट कैन बी ए बिग प्लस व्हेन यू और मी बिकम्स एन अस। इसमें कहा गया है कि हम में से थोड़ा थोड़ा पार्ट मिला के पूरा बनता है, और अगर हम एक कॉमन गोल पे अपने आइस रखें, मीन्स हमारा एक कॉमन गोल लक्ष्य हो, एम हो, तो वो पूरा हो जाता है अगर हम टीम वर्क में मिलके काम करें तो। और कभी कभी तो ऐसा होता है कि हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है अगर यू और मी बिकेम एन अस, मीन्स अगर आप और हम सब साथ मिल जाते हैं तो ये बहुत ही बड़ा बिग प्लस होता है। बिग प्लस मीन्स बहुत ही लाभकारी, बहुत ही बेनिफिशियल। ओके, सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आई होप आप सभी को ये पोएम समझ में आ गया होगा। तो लाइक कर दीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। So thank you so much once again for watching.